दुनिया के 3 सबसे भुक्कड़ लोग जिनके खाने का तरीका देखकर आपके होश उड़ जाएंगे। नंबर 1 उल्लास कमाटे। दोस्तों ये आदमी एक बार में 10 किलो चिकन बिरयानी सफा चट कर जाता है और इसने एक बार में 10 किलो बकरे खाने का रिकॉर्ड बनाया है और तो और इसने 20 किलो चिकन बिरयानी खाकर वर्ल्ड रिकॉर्ड ही बना डाला है। नंबर 2 पर आते हैं ये दोनों भाई जो खाने को ऐसे खाते हैं जैसे मानो ये 100 दिनों से भूखे हो और ये दोनों भाई मिलकर 10 किलो मटन बिरयानी सफा चट कर जाते हैं। नंबर 3 पर आते हैं सपाटू रमन जो एक बार में 40 से ज्यादा अंडे ऐसे ही निगल जाते हैं और इस आदमी को मटन खाना इतना ज्यादा पसंद है कि ये 10 किलो मटन एक ही बार में खा जाता है और ये आदमी दिन भर मटन ही खाते रहता है। चलो यार इन तीनों को एक लाइक कर देते हैं।